हाय नानी। ये आपका टेबल है क्या? अच्छा है। इसमें क्या है? बॉक्स भी है। कुछ भी रख सकता है, पेंसिल, बॉक्स, बुक्स रख सकता है इसमें। पेंसिल भी। पेन भी। कौन लाया है? क्या? ये कौन लाया है? भाभी ने हमको दे दिया। ऐसे अच्छे से रख दिया आपने। वाह रे वाह। इधर से जा सकता भी है हाथ। हाथ जा सकता है। इधर से भी। ओहो। ये कैसे लेता है? नहीं ले सकता है ना। तो आज इतवार है, तोते को बुखार है। तोते गई बाग में। बाग में तो डॉक्टर ने लगाई सुई। तोता बोला वाह गुड। वाला